ये दुनिया बहुत मतलबी लगती है, लेकिन सच्चाई थोड़ी अलग है। हम किसी से प्यार करते हैं और बदले में प्यार चाहते हैं। हम किसी की मदद करते हैं और बदले में सम्मान चाहते हैं। जब हमें वैसा नहीं मिलता जैसा हम चाहते हैं, तब हमें लगता है कि दुनिया मतलबी है। असल में ज्यादातर लोग अपने ही दुखों और समस्याओं में इतने उलझे हुए हैं कि उन्हें दूसरों के बारे में सोचने का समय ही नहीं मिलता। जिस दिन तुम बिना किसी उम्मीद के देना सीख जाओगे, उसी दिन तुम्हें किसी के मतलबी होने से दर्द नहीं होगा। अपेक्षा ही दुख की जड़ है। अपेक्षा छोड़ दो, फिर यही दुनिया तुम्हें पहले से कहीं ज्यादा सुंदर